दोस्तों हमारे कई सारे कस्टमर के कंप्लेन आते हैं कि सर हमारा मोटर जो है अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन अभी पता नहीं अचानक से क्या हो गया, कुछ दिनों से हम स्विच ऑन करते हैं तो मोटर चलता ही नहीं है। बस उसमें गनगनाहट की आवाज आती है, गन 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 ऐसे करके करते रहता है, लेकिन मोटर चलता ही नहीं है। हाँ, वहीं पे अगर हम इसके पंखे को ऐसे उंगली से घुमा देते हैं तो चलने लगता है। बहुत सारे लोगों के बोलते हैं कि हम सर इसमें डंडी लगा के घुमाते हैं तो चलने लगता है। तो बात वही है, इसका कवर निकाल दीजिए, बाकी उंगली से घुमा दीजिए तो ये चलने लगता है। अब ये प्रॉब्लम कैसे ठीक होगा? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा मोटर खराब हो गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, आपका मोटर बिल्कुल ठीक है, कोई भी इसमें खराबी नहीं हुआ है, इसके लिए घबराना बिल्कुल नहीं है। ये ऊपर का ढक्कन होता है, हर एक मोटर का अलग अलग डिजाइन होता है। जैसे ये क्रॉम्पटन का है तो इसमें ये लॉक टाइप का आ गया, क्लिप टाइप का रहता है, ये आपको निकाल लेना है और उसके बाद में ये जो कंडेंसर होता है इसको बदल देना है, आपका मोटर ठीक हो जाएगा। ठीक है, ध्यान देने वाली बात ये है, बिना सोचे समझे जो है, ऐसा नहीं है कि आप कोई सा भी कंडेंसर मार्केट से लाके और बदल दिए। इस पे जितना एमएफडी लिखा होगा सेम उतने ही एमएफडी का आपको मार्केट से कंडेंसर लेना है और लाके जो वायर जिसमें लगा हुआ है उसमें डाल के आपको बदल देना है। यहाँ पे एक चीज आप देख लीजिए, इसका जो है कवर कुछ इस टाइप से लगा होता है, ये देखिए, ये जो है ट्रायंगल टाइप का, इसमें टोपी टाइप का ये लगा होता है। इसको आप अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये आपका खुल जाएगा और क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये आपका टाइट हो जाएगा। बस यहाँ पे इस चीज का ध्यान रखिए, इसको खींचिएगा मत, ये आराम से आप उल्टा घुमाएंगे तो ये निकल जाता है। ठीक है, तो जितने एमएफडी का कंडेंसर इसमें लगा हुआ है सेम उतने ही एमएफडी का कंडेंसर आपको इसमें लगाना है। सेम ये पंखा वाला टेक्नोलॉजी हो गया, आपका फैन का भी वही रहता है, हर 2 साल 3 साल पे जो है कंडेंसर या जो कैपेसिटर के लोग बोलते हैं उसको बदलना पड़ता है। सेम उसी तरीके से इसमें भी बदलना होता है और ये जो है बदलने के बाद में अच्छा खासा फिर चलने लगता है।